औरहान, औरहान, ऐसे क्यों बैठे हो? ये मेरी मम्मा है। हाँ, ऐसे बैठे हो? ये मेरी मम्मा है। औरहान की मम्मा है। औरहान, शहजादे, शहजादे, औरहान, औरहान। या अल्लाह, हर वक्त नींद आती है तुम्हें तो। हाँ, दिन भर सोते रहते हो। और कोई काम नहीं है आपको? सोना सोना बस सोना। हाँ, बहुत महंगा हो गया सोना भाई, 1 लाख रुपए हो गया। और हाँ, क्या बोलते हो शहजादे? अच्छा, हाथ क्यों रख के बैठे हो यहाँ पर, ये बताओ। ये क्यों रखा है हाथ? क्या बात है? हम्म, हम्म, हम्म। मिनी शहजादे, ओ छोटे शहजादे, इतने अच्छे शौक हैं उसके, वाइट वाइट वेलवेट के ना। मेरी सारी रिंग पे दांत मारता है ना। जो नई रिंग होती है उस पे उसको मुंह में लेना है। क्यों? ये दिखाओ, मुंह दिखाओ, मुंह दिखाओ। मुंह बहुत अच्छा है आपका, खूबसूरत, इतना खूबसूरत मुंह है मेरे बच्चे का, इतना भोला, इतना प्यारा। मेरा शहजादा औरहान, इतना अच्छा बच्चा तो किसी का नहीं है जितना अच्छा बच्चा मेरा है। मेरा शहजादा, ना स्कूल जाने की टेंशन, ना कोई खर्चा है उसका। बस खाना खाता है और सोता है और प्यार करवाता है बस। हाँ, और कोई खर्चा ही नहीं है मेरे मुन्ने का, मेरे शहजादे का। आके बैठ जाता है जब मम्मा काम करती होती हैं, कोई काम, कोई चेक, कोई पेपर का काम, तो उसमें बीच में आके डिस्टर्ब करता हूँ मैं, है ना शहजादे? है ना शहजादा? इतना अच्छा बच्चा है, इतना प्यारा बच्चा है।